कराची सिटी स्टेशन से औरंगी स्टेशन ट्रैक को बहाल करके कराची सर्कुलर रेलवे ऑपरेशन का हिस्सा बना दिया गया। कराची सर्कुलर रेलवे ट्रेन 4:15 बजे औरंगी स्टेशन से मुसाफिरों को लेकर रवाना हुई और मंगोपीर, साइट, शाह अब्दुल लतीफ, बल्दिया, लियारी और वजीर मेंशन स्टेशन से होती हुई सिटी स्टेशन पहुंची। मुसाफिरों से 30 रुपए किराया वसूल किया गया, जबकि ट्रेन में आरामदायक सीटों के साथ मोबाइल चार्जिंग के लिए सॉकेट्स भी नस्ब किए गए हैं। सिटी स्टेशन से औरंगी तक 14 किलोमीटर ट्रैक पर 12 फाटक और 8 स्टेशन हैं। 5 कोचेस पर मुश्तमिल ट्रेन में मजमूई तौर पर 500 मुसाफिर सफर कर सकेंगे। इस मौके पर ट्रेन में सवार मुसाफिरों का कहना था कि कराची सर्कुलर रेलवे बहाल होने से बहुत फायदा हुआ है, ट्रैक के हजूम से बच गए हैं। इस ट्रेन में कम वक्त में आरामदायक सफर की सहूलत मैसर है, जबकि किराया भी बहुत मुनासिब है। KCR ट्रेन अब औरंगी से धाबेजी तक 74 किलोमीटर रास्ते तक सफरी सहूलत फराम करेगी। सिटी से औरंगी ट्रैक के बहाली के बाद DC कराची मोहम्मद हनीफ गुल ने PD KCR के हमरा औरंगी से ड्रिग रोड का बकाया 16 किलोमीटर लूप लाइन का भी मुआयना किया। KCR अब रोजाना शाम 4:15 बजे औरंगी स्टेशन से 14 किलोमीटर फासला तय करके सिटी स्टेशन पहुंचेगी।